बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे अल्लाह के फ़ज़ल और करम के साथ। आज हम बनाएंगे पटाटो नगेट्स, जो बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही मज़ेदार बनते हैं। रमज़ान की आमद है, आप अफ्तारी के अंदर इससे बनाएं, ये आपकी अफ्तारी का मज़ा दुबाला करेंगे। ये बहुत ही कम कॉस्ट पे बनाए जाते हैं। एक मरतबा इसे ज़रूर ट्राई करें, इंशाअल्लाह आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। पटाटो नगेट्स बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है और ये कैसे बनाए जाते हैं, आइए हम देखते हैं। हमने लिए हैं 4 अदद ब्रेड। सबसे पहले हम इसके क्रम्स तैयार करेंगे। क्रम्स हमारे तैयार हो चुके हैं। अब हम आलूओं की डो तैयार करेंगे। हमने लिए हैं 2 अदद आलू। आलू को हमने उबालने के बाद इसके छिलके उतार लिए थे। छिलके उतारने के बाद हमने इसको 2 घंटे के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ दिया था। जब भी आपने नगेट्स बनाने हैं तो गरम गरम आलूओं को आपने मैश नहीं करना, इससे नगेट्स अच्छे नहीं बनेंगे। आलूओं को हमने अच्छी तरह मैश कर लिया है। अब हम इसके अंदर डालेंगे कुछ मसाला जात। इसके अंदर हम डालेंगे 1 टीस्पून ब्लैक मिर्च का पाउडर, 1 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून ज़ीरा, 1 टीस्पून खुश्क धनिया साबत और 1 टीस्पून लाल कुटी हुई मिर्च। आप अपने हिसाब से मसाले कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम चम्मच की मदद से इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अब हम इसके अंदर डालेंगे 4 टीस्पून कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर डालने का मकसद ये है कि इसके आलू के अंदर जो नमी होगी वो इसको अपने अंदर अच्छी तरह जज़ब कर लेगा। इससे नगेट्स बहुत अच्छे बनेंगे। और साथ ही हम इसके अंदर डालेंगे मोज़रेला चीज़। मोज़रेला चीज़ डालने से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। अगर आपके पास नहीं है मोज़रेला चीज़, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। ये दोनों चीज़ें डालने के बाद हम इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे और मोज़रेला चीज़ डालने के बाद हम इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे ताकि ये एक जान हो जाए। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो हमारी वीडियो को लाइक भी किया करें और शेयर भी किया करें। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर लें ताकि हमारे आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। हमारी अच्छी तरह तैयार हो चुकी है। अब हम हाथों को लगाएंगे ऑयल लगाने के बाद हम इसको ऊपर और नीचे ऑयल लगाएंगे ताकि जो हाथों को चिपकती है वो चिपकेगी नहीं। ऑयल लगाने के बाद हम इसको 5 मिनट का रेस्ट देंगे। उसके बाद हम आपसे मिलते हैं। डो को हमने 5 मिनट का रेस्ट देने के बाद हम इसका रोल बना लिया। अब हम इसको ट्रायंगल की शक्ल देंगे। ट्रायंगल की शक्ल देने के बाद हम इसको छोटे छोटे क्यूब्स में कट कर लेंगे। हम इसको छोटे छोटे क्यूब्स में कट कर लेंगे। डो को हमने कटिंग बोर्ड के ऊपर हाथों की मदद से बेल लिया। अब हमने लिया है एक डाया। ये बाजार के अंदर से बआसानी मिल जाता है। हम इसको मुख्तलिफ शेप के अंदर कट करेंगे। हम इसको दिल वाली शेप के अंदर कटिंग कर रहे हैं। जब भी आप मसाले को कटिंग बोर्ड के ऊपर बेलेंगे तो आप कटिंग बोर्ड के ऊपर तेल लगा लें। इससे फ़ायदा ये होगा, ये जो मसाला है वो कटिंग बोर्ड के ऊपर चिपकेगा नहीं। हमने इसकी कटिंग मुख्तलिफ शेप के अंदर कर ली है। हमने इसको कुछ गोलनुमा, कुछ और दिलनुमा, कुछ स्टारनुमा और कुछ हमने चौरसनुमा कटिंग की है। हमने इसकी कटिंग एक सांचे की मदद से की है। ये सांचे आपको बाज़ार के अंदर से बआसानी मिल जाएंगे। अब हम इसकी कोटिंग तैयार कर लेंगे। कोटिंग के लिए हमने ली है 4 टीस्पून कॉर्नफ्लोर और हमने ली है 4 टीस्पून मैदा। और साथ ही हम इसके अंदर डालेंगे 1 टीस्पून लाल कुटी हुई मिर्च और 1 टीस्पून हम इसके अंदर डालेंगे नमक। और अब हम इसके अंदर थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको मिक्स करेंगे और इसकी कोटिंग तैयार कर लेंगे। जब भी आपने कोटिंग तैयार करनी है तो आपने एकदम इसके अंदर पानी नहीं डालना।
अगर आप एकदम पानी इसके अंदर डालेंगे तो इसकी गुठलियाँ बन जाएगी और फिर इसे मिक्स करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। कोटिंग हमारी तैयार हो चुकी है। आपने इसको ज़्यादा पतला नहीं रखना, आप इसकी कंसिस्टेंसी चेक करें। आप इसकी मुश्किल मिजाजी आपने इस तरह रखनी है। तो कोटिंग के अंदर डिप करेंगे और डिप करने के बाद हम इसको क्रम्स लगाएंगे। एक एक करके हम सारे नगेट्स इसी तरह तैयार कर लेंगे। एक एक करके हमने सारे नगेट्स को क्रम्स लगा लिए हैं। आप इसको जिप बैग के अंदर या एयर टाइट बॉक्स के अंदर 2 से 3 हफ्ते के लिए सेव कर सकते हैं। रमज़ान की आमद है, आप इसे अफ्तारी के अंदर बनाएं। इंशाल्लाह ये आपकी अफ्तारी का मज़ा दुबाला करेंगे। अब हम इसको फ्राई कर लेंगे। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम एक एक करके इसको फ्राई कर लेंगे। आग को आपने नीचे नीचे से स्लो रखना है। आप इसके बबल चेक करें, आग हमारी नीचे से बिल्कुल स्लो है। तेज़ आंच में आपने इसको फ्राई नहीं करना। हम इसको 2 से 3 मिनट तक हल्की आंच पे एक साइड से फ्राई करेंगे और 2 से 3 मिनट तक इसको दूसरी साइड से फ्राई करेंगे। नगेट्स हमारे लाइट गोल्डन हो चुके हैं। अब हम इसको निकाल लेंगे। निकालने के बाद हम आपको इसकी फाइनल लुक दिखाते हैं। पोटैटो नगेट्स हमारे बहुत ही मज़ेदार और क्रिस्पी बने हैं। आप एक मरतबा इसे ज़रूर ट्राई करें, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा।